Hold on. This is the last warning. Keep silence. Those who speak henceforth, they'll be out of the class. Please consider and cooperate. Everybody of you know that tomorrow there will be the class test on the whatever is the revision taken. Okay. So I have kept kinematics for that. Of course, we have taken the practice for the kinematics. Yes, sir. Because most of the DPPs and all for unit dimension, vectors and all already we have completed. Correct. So tomorrow will be the class test on kinematics. Basically, kinematics will be both. Means kinematics 1 and 2. In 1, it will be motion along a straight line. Second, it will be motion along a plane. Only the thing is that in motion along a plane, we will consider only projectile motion and not circular motion, because we have not taken the practice for the circular. So it is expected from you people that you will be doing the practice for path length, distance, displacement, speed, velocity, acceleration, uniform motion, ST graph, VT graph, AT graph, correct? Kinematic equations, problems of kinematic equations, free fall, then projectile motion, and all the cases for the projectile motion. So today I think that already I have given the sheet for the rotational motion. So you go on doing that. Okay, sir. And today I will take the practice for your tomorrow's test. Okay, sir. Okay. So practice means whatever is sheet provided to you for the kinematics. Everybody is having that. Okay. Some of you are not having. Soon you will get it. Okay. So we will have the practice of that kinematics sheet. Okay. Till 5 o'clock means 3 to 4:30, and after 4:30 to 5, I'll be here. And 5 to 5:30, you have to do the practice of the problems. Understood? Because I am having lecture, means doubt session for 12th class. Today the JEE paper is there, today there is a clash. So I am thinking today I will take your practice totally till 4:30 and again 4:30 to 5. Okay. So today recess will be less. Okay. 4:30 la fakta tumhi fresh honi ya, ni zana nahi class honi. Within 2 minutes you go and come, and till 5 o'clock you will continue. And after that you may solve the problem. 5 to 5:30. Half an hour I will give for your practice. And after 5:30, if still any doubt is there, and if you are waiting here, so for 5 to 10 minutes, I will be solving your doubt. If still any doubt is there, you may ask on my personal WhatsApp now. Okay, you get it. So already I have taken the practice for motion along the straight line, also the projectile motion. So I will suggest you to open the sheet for the kinematics. Will you? Chalo, open karo beta thoda. Do you have that? Okay. आणि collision sheet कोणाला मिळाली असती तर मी यानंतर देतो. But I have not yet taught you, na, some of you. So when I will teach collision, okay, thank you, Mashu. Thanks a lot. So, at first, kinematics, resonance. I don't need to speak. तुम्हारा दिली बेटा काइनेमेटिक्स तू घेतली जेरॉक्स यस्टरडे यू आर नॉट रेज द हैंड आई आस्क यस्टरडे यू आर एब्सेंट लेकिन तुम्हें आपको मिला है काइनेमेटिक्स दिया है ये नहीं काइनेमेटिक्स ऑलरेडी दिया है
पहले ही किया, ओरिजिन वगैरह ले रहा था उसी टाइम मैंने घर में देखा मेट्रोसोल कार्य फिर भी नहीं है तो बाद में पीडीएफ बोलता हूँ पहले देखते हैं anybody from you, you come here and collect the sheets for kinematics. Please, come fast. Before coming, you ask how many you need. Calculate करो, फटाफट फटाफट. कितने भाई हैं? आठ ना? दस? No, it's a regular cup and cone. Now everybody has the sheets for the kinematics. Are you sure? Okay. Rotation. Go on, sir. कितनी उगत हम अगर चार कॉपी लेके गए डाले ना चलो गुरुवा ये रोटेशन से देना शीट बना लिया ना वैसे लोग बोलता हूँ अपना काम करें शीट बना लेके सॉल्व करें चलो ओपन द शीट फॉर द काइनेमेटिक्स ओके वन बाय वन यू हैव टू सॉल्व द प्रॉब्लम ओके ऑलरेडी काय करना मिळाली सो वी विल सी नॉट ऑल प्रॉब्लम्स सो आई विल बी डिस्कसिंग विथ यू हाउ यू कैन सॉल्व द प्रॉब्लम अंडरस्टूड वॉज अ गुड नेम बेटा वॉज अ गुड नेम अथर्व अथर्व कांबळे Did you get? Can you open it? Okay, we'll start. Priya, Richa, last fellow. Are you ready? Abir. Where is Rani? In that class? Okay. And Amrut? You are Amrut, na? Mala naava aadu. We can Google Meet karayacho na? Mala aate samjhe jane. Camera dakhva jane. Tumhi mala aadu. Me kade kade. Theek hai, chalo, let's start. A hall has dimension 10 by 10 by 10 means what consider the cube फक्त तुम्हाला मी शॉर्टकट सांगतो म्हणजे बाकी तुम्ही करू शकता consider the cube of side 10 है ना lbh everything is 10 10 10 10 this is a hall okay starting at one corner And so, I got diagonally opposite corner. So, starting with one corner, this suppose say A, and going for diagonally opposite. Okay? Opposite corner. The magnitude of its displacement is near. Okay? So, you have to find out the displacement. What is the definition for displacement? Shortest distance between the initial and final position. So, of course, what you will do. Consider this to be origin, hit this one. Whatever x and this is suppose y. Then the find the coordinates of P. Okay? Definitely you can do that. This is 10, this is 10. So this will be, you have to calculate 10 root 2, or yes or no. This will be 10 root 2. This will be again 10. So you can find out this distance. Yes or no. Or by choosing the coordinates also you can get. It's a x, y, z coordinate kada, x into y cap, y into j cap, plus z into k cap. You can get it. Position vector. And if you have to make note, so in general, you can calculate r to be equal to x, rx into i cap, plus ry into j cap, plus rz into k cap. No need to write or there, directly you can find it out. And r will be, the magnitude of r will be root of rx square plus ry square plus ry square. Okay, you will get that. Okay, let's go for next. A car. Okay, is that clear? Shall I go further? So, exclusively
for you people I am taking this revision. Revision means practice. Because yeah, last lecture मध्ये आपले problem वगैरे जास्त सोडवले असतील. So I think it's better to solve one sheet. Okay? So I am expecting good marks from you in tomorrow's test. So that you will have some confidence. Are you ready for that? It is a promise. Okay, let's see how many marks you get. And you should equally study for all subjects. Okay? Not only my subject. You must score well in all these. That is very important. Because that exam will be consisting of three subjects. Okay? So from start only, you give the equal weightage for all the subjects and study well. Okay? Fine. Chalo. Car travels from A to B. This is for explaining, na? To be nice early diagram to chalo. Mala samajhane is na. With a speed of 20 km per hour. So, from A to B, speed is V1 is equal to 20, sorry, velocity is 20 km per hour. And returns at a speed of 30 km. V2 will be 30 km per hour. The average speed of the car for the whole journey. V average speed for the whole journey. Okay. So, by calculating average speed, if there has been average speed, will be total distance traveled, correct now? Upon total time. Now, 20 km per hour. Okay. Kilometer to meter. 1000 raise up. Upon R to second, 3600. So it will be 5/18. So always from kilometer per hour to meter per second, multiply by 5/18. This is a trick directly you can use. Or meter per second to kilometer per hour, multiply by 18/5. Then you will get direct answer. So it will be directly, what you can do? 20 kilometer per hour will be equal to, 5/18. Okay? So that you can multiply. Okay. Take a minute. Answer is in kilometer per hour. No need to do. Nothing. No need to do. Okay. Total distance travel you calculate. Okay. What is total distance travel? Alright. How to calculate that? One formula I told. When the distance to travel is same. Correct? Or yes or no? Suppose this is distance AB is S. So in the forward journey also it will cover a distance S. In the return journey it will also cover a distance S. So total distance will be S plus S. Or yes or no? Time kaise aayega? So T1 will be V is equal to displacement upon time. So S upon V1 ulta gela. So time will be S upon V1. V1 you are knowing. आता इथे एवरेज वेलोसिटी विचारली तर तुम्हाला हे 1 माइनस 1 प्लस घ्यायला लागेल बिकॉज 1 इज इन द फॉरवर्ड जर्नी 1 इज इन द रिटर्न जर्नी बट दे आर आस्किंग स्पीड आर गेटिंग माय पॉइंट सो नाउ हियर यू कैन डायरेक्टली गेट द वैल्यूज T1 कैन यू कैलकुलेट और एस ऑफ एस अपॉन V1 T2 एस अपॉन V2 सो शैल आई डू लाइक दैट 2S अपॉन S मल्टीप्लाइड बाय 1 बाय V1 प्लस 1 बाय V2 That is V1 plus V2 upon V1 V2. So S will get cancelled. 2 V1 V2 upon V1 plus V2. आठ वाले का फॉर्मूला सांगे तेरा तुम्हारा एवरेज स्पीड सर कौन सा स्पीड केमिस्ट्री ठीक है नंतर बोलो ठीक है तो होता है अंडरस्टूड will you be able to do that okay do it on your own third one body covers first one third part it's very simple third one will you try to par tara samjho okay third one simple hai thoda sa logic hai okay and don't worry you will get it okay Thank you.
कंप्लीट कर दी काइनेटिक्स आई डोंट हैव काइनेटिक्स इन नाउ आई यूज योर शेप शेप अ बॉडी कवर्स वन थर्ड पार्ट ऑफ इट्स जर्नी विद वेलोसिटी 2 मीटर पर सेकंड ओके चलो सेट अप दिस स्विमिंग शिकताना कोण कोण शिकले स्विमिंग असं आपोआपच शिकून कोण आले की मला कोणतरी स्विमर कोचिंग शिकवले असं इट इज जस्ट लाईक दॅट पहिल्या पहिले तुम्हाला स्विमिंग असं धरतात अँड यू आर हा अँड देन यू आर ट्राईंग टू स्विम बरोबर हळू नंतर यायला लागली की हात काढून दिले बरोबर सो आता या फेजला मी दाखवते सगळं तुम्हाला तुम्ही हात पाय मारताय हा आता कुठल्याही मोमेंटला मी हात काढून घेईन हा मग तुम्ही पुढला त्या तुमच्यावर यू हॅव टू टेक केअर ऑफ युअर ओन हा सो डोंट एक्सपेक्ट फ्रॉम मी इच अँड एव्हरी प्रॉब्लेम टू बी सॉल्व्ह फर्स्ट ऑफ ऑल मी बाहेर उभा राहून सांगणार हा इकडे हात मार आता श्वास घे ब्रीदिंग करा लाईक सो थर्ड टोटल डिस्प्लेसमेंट एस मार ओके वन थर्ड इज वॉल एस बाय थ्री ओके व्हॉट इज द वेलॉसिटी 2 मीटर Then, next, one third with 3 meters, S by D, 3 meters, and next third, one third, 6, with 6 meters. Now, what they are asking? Average velocity of the body, we average, how you do, it is covering equal distances, so total displacement. किती झालं सांगायला पाहिजे का अरे टोटल डिस्प्लेसमेंट एस बाय थ्री एस बाय थ्री एस बाय थ्री विल इट एस टोटल काय करा एस दिले आहे ना ओके देन टाइम करा ना सिंपल आहे हिट सांगू टाइम विल बी ऑल्सो इन द फॉर्म ऑफ एस अँड एस विल बी कॉमन इट विल बी गेट कॅन्सल दॅट्स ऑल So my dear friends, do it fast. Time is equal to V is equal to S upon T. So T will be S upon V. So it will be T1 S1 upon V1. But what is S1? S by 3. V1 is equal to 2. So it will it be S by 6 or S or no? T2 direction of S by 3 upon 3. S by 9, T3, S by 3 upon 6, S by 80, so it means S by 6 plus S by 9 plus S by 18, 3, 18, is, 9 plus 18, 6 is 18, so 3 plus 2 plus 1, 6, so it will be S upon 6, S by 18. It will be 18 by 6. Will it be 3? Yes. Is it coming 3? Yes. Okay, the answer will be 3. Shall we go for next question? So let's start with the next question. Please read the question. Try whether you are able to do that. सर्क्युलर ट्रॅक आय विल गिव्ह यू हिंट सर्क्युलर ट्रॅक विल बी टोटल डिस्ट हा हे सांगू ठीक आय विल नॉट सॉल्व दिस प्रॉब्लेम आय विल गिव्ह यू दिस हिंट नॉट फॉर दिस प्रॉब्लेम रेग्युलर ऑन एव्हरेज इफ दिस इज द सर्क्युलर ट्रॅक ऑफ रेडियस आर नीट बघून घ्या ओके ए बी सी डी ओके अरे व्हॉट इज दॅट ए बी सी डी You get it? What is ABCD? AB means one fourth of the journey. Right? Yes, sir. AC, half of the journey. AD, two third of the journey. AA, correct? So A to A. A to A. Hola. Displacement and distance. Hola, hola. Displacement will be
A to A, starting from A, again coming at A, 0, distance cover 2 pi r, chalo, A to B, A to B, displacement, shortest distance, no beta, this will be the displacement, so vector AB, correct? How will you calculate? Aye, vector AB, simple AB, you can calculate na, this distance you are doing r, r, so magnitude of AB will be, अरे बोला r plus r r square plus r square 2 r square pythagoras triangle that you are doing ना 2 r square so root root 2 r otherwise directly you can calculate from x square plus y square plus 2 xy cos 90 अरे angle between them so you can consider this to be one vector this to be one but this will be here parallelogram कैसे ही करो will be root 2 r अरे सो नो टू आर फ्रॉम ए टू बी चलो डिस्टेंस डिस्टेंस चलो विल बी एक्चुअल पाथ लेंथ ना नॉट शॉर्टेस्ट डिस्टेंस टू पाई आर डिवाइडेड बाय फोर सो पाई आर बाय टू चलो ए टू सी डिस्प्लेसमेंट टू आर अरे ना वेक्टर कुछ लेना वेक्टर AC डिस्टेंस का वाट टू आर नो पाया डिस्टेंस का पाया पाया ना हाफ ऑफ द सर्कमफेरेंस टू पाया था हाफ A टू D A टू D A टू D विल बी दिस सेम एज दिस सो A टू D विल बी डिस्प्लेसमेंट विल बी वेक्टर AD And magnitude of vector AD will be root 2 r again and distance 3 sorry 2 pi r upon 4 right so 3 by 2 by 3 into 2 pi right na so 4 pi by 3 na na are are yes 4 pi are correct so now you can use your logic to solve this problem okay we will do that चलो गो फॉर नेक्स्ट प्रॉब्लम चलो तुम पढ़ना पड़ेगा हां अभी बात लिखे है बाद में पूछा है डिस्प्लेसमेंट ऑफ बॉडी इज गिवन बाय 2s is equal to gt square g is constant वेलोसिटी ऑफ द बॉडी एट एनी टाइम t क्या करना 2s is equal to gt square हां चलो सो s विल बी चलो बेटा बोलो प्रॉब्लम नंबर अरे कौन सा प्रॉब्लम नंबर 5 और 6 6 no 5 chalo s kitna de beta 2s is equal to it is s square ki power beta it is square by 2 and v will be ch by dt iska differentiate karo kitna ho jayega g constant hai 2 constant hai so g by 2 into differentiation of t square 2t so 2 gt upon 2 that is chalo question number 6 6 क्या है बेटा दूरी का बहुत प्रॉब्लम पार्टिकल एट वेलोसिटी u टुवर्ड्स ईस्ट हां टुवर्ड्स ईस्ट मींस व्हाट हियर एट t इज इक्वल टू 0 इट्स एक्सेलरेशन इज टुवर्ड्स वेस्ट एंड इट इज कांस्टेंट सो व्हाट इट इज बघा Particle has velocity u towards east. Means what? Particle is moving towards east. But acceleration is towards west. Means opposite to velocity. So will you tell me that acceleration velocity ke opposite kab aata hai? Acceleration velocity ke opposite kab aata hai? To ye bolo mere ko wo velocity ke liye matlab kya hota hai usko help kar raha hai ya oppose kar raha hai? अपोज कर रहा है मतलब वो रिटार्डेशन आएगा बेटा हां तो वो रिटार्डेशन है इसलिए वो वेस्ट होती है एक्सेलरेशन टुवर्ड्स वेस्ट बात देखो एंड इट इज कांस्टेंट अरे सर मैंने आपको बताया मैंने पहला लेक्चर लिया ना इसका एनएमडी का
division. So agar if acceleration is constant, acceleration, retardation, whatever, if it is constant, then we will use kinematic equation for uniformly accelerated motion. Yes or no? Okay. So t is equal to 0 के लिए u दिया है आपको. Acceleration u I have to take. A u take negative. Okay. T u take 0. Initial velocity u. बाद में क्या दिया है? X A and X B the magnitude of displacement in the first 10 seconds and next 10 seconds. Okay. Okay. इसका आंसर निकालो. क्या आएगा बेटा? देखने का जरूरत ही नहीं है. लॉजिक यूज करो. जिस बॉडी को आप रिटार्ड कर रहे हो उसका वेलोसिटी धीरे धीरे डिक्रीज होता जाएगा, बराबर. तो पहले 10 सेकंड में वो ज्यादा भागेगा और बाद में और कम भागेगा क्योंकि उसका वेलोसिटी धीरे धीरे डिक्रीज करता जाएगा. अरे सर, तो आप क्या कर सकते हो? T इज इक्वल टू 0 टू T इज इक्वल टू 10 उसका डिस्प्लेसमेंट निकालो. करेक्ट. कैसे निकाल सकते हो? v square is equal to u square. नहीं, उसमें आपको x मिलेगा. हाँ, कुछ तो इन द फॉर्म मिलेगा, टोटल नहीं मिलेगा. u एंड a की v एंड a की फॉर्मेट में मिलेगा, है ना? उसको आप हाँ निकालो. लॉजिकली मैंने आंसर बता दिया. अरे सर, आगे वाले 10 सेकंड के लिए वो धीरे भागेगा तो डिस्टेंस ऑफ कोर्स कम हो जाएगा, तो x b विल बी लेस देन x a. अरे सर, so no need to do that. अरे सर, नो. ठीक है, बाकी क्या है? 7 वन देखो. हाँ, this is Galileo's ratio of odd numbers. It is fixed. I think 1 is 2, 3 is 2, 5. It directly comes. Displacement. Okay? It comes directly. Okay? But you can do that. Start from rest and uniformly accelerated for 30 seconds. The distance traveled in first 10 seconds is x1. Okay? So t is equal to, you will take 10. x1 will be initial speed 0. समझ लगा कैसा करें? Initially no need to do actually, the ratio already comes, but still पहले क्या करना? जब का नहीं पड़े. T is equal to 10, u is equal to 0. ये सब वन है. V1 you have to calculate. बराबर. Acceleration a क्या है? A is equal to constant. अरे सर, a का वैल्यू सेम. तो अभी आपका v1 मिल जाएगा u प्लस a t1. अरे सर, तो कितना मिल गया? t1 कितना? 10 है, मतलब 10 a पर गया. अभी आपका नेक्स्ट 10 सेकंड ना 10 10 सो t2 भी कितना बन जाएगा बेटा? 10 बन जाएगा. प्रॉब्लम रीड करो, वो समझ जाओ. t2 10 बन जाएगा. u2 कितना बन जाएगा बेटा? ये जो v1 है final speed in first case, that will be initial speed in second case. अरे सर, v2 will be, v1 will be 10 a. v2 अभी निकालना है, v2 निकालो ही बेटा. तो अभी यार और a will be constant, तो v2 क्या निकाल सकते हो? v2 will be हाँ v1 plus a t2. अरे सर, मतलब actually u2 plus a t2, लेकिन u2 कितना है? v1. तो v1 कितना दिया है? 10 a. तो u2 will be v1, ठीक है? 10 a. तो 10 a plus a into 10, तो 20 a आ गया. ऐसे करते जाओगे आप और बाद में डिस्प्लेसमेंट निकालोगे और रेशियो ऑफ आएगा 1 is to 3 is to 5. इट इज ऑलवेज द रेशियो ऑफ ऑड नंबर्स. ओके, ऐसा ही एक प्रॉब्लम आता है. नल से पानी टपक एक हाइट पे, तो एक ड्रॉप के बाद स्पेसिफिक टाइम के बाद दूसरा ड्रॉप गिरे, तो वो निकालते रेशियो. पहला एक इधर निकल गया, दूसरे सेकंड में ये नीचे आया, दूसरा एक नीचे आया, एक रेडी हो गया, नेक्स्ट सेकंड में वो चालू रहता है, टॉप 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 लाइक दैट. गेटिंग अ पॉइंट. ओके, सो इट इज दैट इन दैट वे इफ. ओके, सो 8 1
ये थोड़ा करो आप. स्टोन इज ड्रॉप्ड इनटू द वेल इन व्हिच द लेवल ऑफ वाटर इज बिलो द टॉप ऑफ द वेल. इफ वी द वेलोसिटी ऑफ साउंड द टाइम टी आफ्टर विच द स्प्लैश इज हर्ड इज गिवन बाय. ओके यहां पे लिखो बेटा. अरे सर ये अपना सरफेस है. अरे सर यहां पे वेल है. वेल में पानी है. ओके तो ये क्या बोलोगे इसको डी बोलोगे डेप्थ. अरे सर यहां से स्टोन को ड्रॉप किया बराबर. ड्रॉप करते समय इनिशियल वेलोसिटी कितना होगा बेटा यू विल बी जीरो बराबर. यहां पे जाएगा बराबर. यहां से साउंड करेगा वो टक ना. वो साउंड का स्पीड मालूम है आपको स्पीड ऑफ साउंड. हाँ तो स्पीड ऑफ साउंड आपको मालूम है बराबर. तो यहां से यहां कितना डेप्थ करने के लिए उसको कितना टाइम लगेगा बराबर. तो उस टाइम वो दिया है ना आपको टाइम टी आफ्टर विच द स्प्लैश इज हर्ड. ओके तो पहले टी1 निकालते. टी1 कितना आएगा आपको मालूम है. कल ही बोला है रूट ऑफ 2 एच अपॉन जी. हां तो यहां पे एच ही दिखे ना तो टी नहीं एच ही होगी. अरे ऑप्शन में एच है ना फिर भी रूट ऑफ 2 एच अपॉन जी. तो बाद में यहां से यहां आने के लिए साउंड को कितना टाइम लगेगा वो आपको उसमें ऐड करना पड़ेगा. गेटिंग माय पॉइंट. तो पहला ऑप्शन तो हट जाएगा ना. चौथा भी ऑप्शन हट जाएगा है ना. हाँ तो भी वी द वेलोसिटी ऑफ साउंड. हाँ वेलोसिटी ऑफ साउंड का भी है. तो वेलोसिटी ऑफ साउंड इज डिस्टेंस ट्रेवल अपॉन टाइम बराबर. तो टाइम के कितना है जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड. डिस्टेंस कितना है एच है. स्पीड कितना वी है. इसमें ऐड करो उसको. अरे सर चलो बन गया. चलो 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 9 10 will you do देखो जरा 9 10 चेक करो. 9 10 चेक करो. चलो ना 9 10 चेक करो. अभी हम प्रोजेक्ट कैल के लिए जाते हैं ना. प्रोजेक्ट कैल मस्त भी सॉल्व ना. आई थिंक यू विल नाउ सॉल्व मोशन ऑन के स्ट्रेट लाइन एंड फ्री फॉर. अरे सॉल्व तो अभी हम प्रोजेक्ट कैल के लिए जाते हैं. ओके Y कितना 5
for you cos 10 t into j cos. इसका डिफरेंशिएट करो. हाँ sin का डिफरेंशिएशन cos. तो ये 5 वैसे ही रहेगा sin 10 t का cos 10 t into derivative of 10 t. रिपीट 10. So 5 into 10 ठीक से देखो into cos 10 t. आई क्या? अरे सर नो. हाँ cos का माइनस है तो मतलब यहाँ पे आएगा माइनस 5 into पर वही है 10 into sin 10 t j का कितना हो गया 50 है ना. तो 50 को बाहर निकालो फिर 50 cos 10 t i cap माइनस 50 sin 10 t j बराबर हार लेंगे. हार कैसे लेंगे? नाउ dr का लेंगे ना. ये v लेंगे बन गया. ये vx बन गया. ये vy बन गया. क्या मैं इसको vx बोलूं? क्या मैं इसको vy बोलूं? v कितना बन जाएगा? रूट ऑफ 50 का स्क्वायर कितना इनटू ब्रैकेट दोनों का भी है ना अंदर किया मैं तो इधर लिखता हूं 2500 cos स्क्वायर 20 प्लस ये माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा 2500 sin स्क्वायर 20 तो 2500 बीच में आएगा कॉमन और ये आएगा cos स्क्वायर 20 प्लस sin स्क्वायर 20 cos स्क्वायर प्लस sin स्क्वायर 1 आता है इसका आएगा रूट ऑफ 2π 50 है क्या आंसर? ठीक है. हाँ अभी 10 का आपको करना है. नेट फोर्स एक्टिंग ऑन द बॉडी इज 0 एट हाँ लिख के रखो उधर F is equal to 0 F is equal to MA अरे सर नो. सो MA is equal to 0 तो A will be 0 हाँ V दिया है. सो dV by dt must be tend to be 0 अरे सर नो. तो प्रॉब्लम को रीड करो जरा. V का वैल्यू दिया आपको ln में ln x ना कितना दिया ln t x दिया ना. हाँ हाँ तो इसके लिए आपको V दे के रखता हूँ. इन केस बनेगा बेटा इन बनेगा V is equal to ln x ना. आपको हीट देता हूँ एक्सेलरेशन अगर निकालना है तो मैं क्या लिखता हूँ बेटा dV by dt उसी को हम एडजस्ट करते हैं. कैसे एडजस्ट करते हैं बताया था मैंने. बोलिए बेटा. यस dV by dx into dx by dt चेन रूल पर ऐसा और नो dV by dx into dx by dt लेकिन dx by dt क्या बोलते हैं? V बोलते हैं. A मैं लिख सकता हूँ V dV by dx. V का मान मैं आपको ln x dV by dx निकालो ln x का डेरिवेटिव निकालो और उसको जीरो करो सबको तो आपको मिलेगा बराबर. चलो 11 के लिए चलते हैं. प्रोजेक्टर का कितना अमाउंट कितना बचा है? ठीक है अभी एक बीच वाले आप करो. हाँ हम जल्दी हैं थोड़ा प्रोजेक्ट लेंगे बराबर. ओके कहाँ पे प्रोजेक्ट लेंगे है ना इसमें या नहीं? हाँ चलो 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 फोर्टी फोर से चलो हो गए ये. हाँ ये सब प्रॉब्लम आप सॉल्व करो. एक्चुअली मैंने पहले ही दिया था कभी कभी थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है तो आपको आज ठीक. सो टुडे यू हैव इनफ टाइम लास्ट के आधा घंटे में वो बाकी कंप्लीट करो. अभी प्रोजेक्ट है. हाँ पहला दिया है प्रोजेक्ट का. हाँ नहीं चूज द करेक्ट था. हाँ यस यस. हाँ मतलब आपको इन्फॉर्मेशन दिया है ठीक है. क्या दिया इन्फॉर्मेशन? चलो कोई तो रीड करेगा. हाँ इच्छा रीड रीड लाउड लिया बेटा. हाँ बाकी बोलो ना स्टैंडर. हाँ प्रोजेक्ट क्वेश्चन नंबर कितने बेटा मिला ना? हाँ रीडिंग फॉर वन मिनट बेटा. स्विच ऑफ द फैन फॉर सम टाइम. दा बेटा फैन बंद कर. हाँ अनइजी वन. हाँ वर्चो वर्चो बस. Good.
10 minutes. Yes, madam. So, this time is throwing the velocity of 50 mm raised to my. How much? 50. 50. Okay, huh. And mm, not meter per second. It is 53. Oh, okay. Choose the correct step. Okay. Incorrect. Incorrect step. Okay. अभी क्या है? पहले इसका सब निकाल के लिखो. Okay? तो आपको value दिया हो. 53, cos 53 and 37. अरे ऐसा और नो. हाँ. उसका value आता है. हाँ. So, अगर मैंने इसको 53 दिया, तो ये कितना है बेटा? Cos 53. It will be u cos 53. This is u is equal to 50 meter per second. Cos 53 का वैल्यू मालूम पड़ता है. और इधर क्या कितना आएगा? U sin 53. Okay. There are two angles. One is 53 and other is 37. Okay. उनका ये कितना आता है? 90 आता है एडिशन. बराबर. तो उसका वैल्यू भी मैं भूल जाता हूँ. 3/4, 4/3 सब. हाँ, 53 का कितना है? Cos 53? 3/4. Sin 53? 3/7 है. I think. वो करके ले लो. ओके? देते हैं वो. अभी इधर उन्होंने दिया नहीं, लेकिन आपको वैल्यू देते हैं. ओके? तो आपको क्या क्या निकलना है? Cos 53, Sin 53, Cos 37 and Sin 37. अभी एक नहीं पता था. Cos 53 है ना, ये 3/4 आएगा. मतलब Sin 37 का भी 3/4 क्या बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट. अरे ऐसा हो 90 माइनस और इसका 3/4 ना इसका 4/5 समथिंग. ओके फॉर टैन का साइन अपॉन कॉस. ओके वो करो. अभी क्या पूछा है? इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है. इट ट्रैवल्स वर्टिकली विद वेलोसिटी ऑफ 40 मीटर पर सेकंड. कौन बोला? वर्टिकल वेलोसिटी मींस यू साइन 53. सो 50 मल्टीप्लाइड बाय साइन 53. अगर वो 40 आ रहा है तो करेक्ट है, नहीं तो वही इनकरेक्ट. समझ गए? अरे सॉ डू दैट इंस्टेड ऑफ सिटी डू समथिंग. हां दूसरा क्या है बेटा? दूसरा क्या दिया? इट ट्रैवल्स रखिए ऐसे. इट ट्रैवल्स हॉरिजॉन्टली विद वेलोसिटी ऑफ 30. तो 30 मतलब ये कितना होना चाहिए? u cos 53 मतलब 50 * cos 53. अगर वो 30 आ रहा है तो ये भी स्टेटमेंट राइट है. तीसरा अगर आ रहा है तो मैंने निकाल दिया. मिनिमम वेलोसिटी ऑफ द प्रोजेक्टाइल इज. मिनिमम मतलब क्या है? मिनिमम वेलोसिटी क्या है? मिनिमम कैसे निकाल? मिनिमम मतलब क्या है? मिनिमम कब निकलते हैं और कैसे निकलते? अरे कंपोनेंट है ना साइन कॉस, उनका खुद का मिनिमम वैल्यू होता है. अरे सॉरी तो भी प्रोजेक्टाइल जाता है. प्रोजेक्टाइल के वेलोसिटी मिनिमम कब आता है बेटा? अरे इट हैज गॉन टू हाइट h, वहां पे क्या जीरो होता है? y कंपोनेंट जीरो होता है और x कंपोनेंट तो कॉमन रहता है. ऐसा जाएगा नीचे आएगा u cos theta तो कॉमन है, कांस्टेंट है, बदलने वाला नहीं है. तो ये घटेगा फिर बढ़ेगा. तो यहां से डिक्रीज हो गया, मिनिमम हो गया, जीरो हो गया. मतलब जीरो नहीं बढ़ गया, जीरो नहीं. समझ गया? तो मिनिमम वेलोसिटी जीरो नहीं, y कंपोनेंट को जीरो करो और u cos theta जितना आएगा वो आएगा. अगर आपका ऊपर वाले आंसर में u cos theta 30 आ रहा है मतलब ये मिनिमम वेलोसिटी भी 30 ही आना चाहिए. तो अगर ऊपर वाला करेक्ट है नीचे वाला भी करेक्ट हो जाएगा. लास्ट स्टेटमेंट नन ऑफ दिस. तो आप देखो हम बताने वाले हैं. एवरीबॉडी अंडरस्टूड? पहले में क्या करना है? पहले दो निकालो u cos 53, बाद में निकालो u sin 53, उसका वैल्यू दे दो डायरेक्टली. बाद में चेक करो वर्टिकल उतना आता है क्या. अगर आता है तो करेक्ट, हॉरिजॉन्टल उतना आता है तो वो करेक्ट. मिनिमम वेलोसिटी मतलब एट द टॉप पॉइंट. सो वेलोसिटी एट द टॉप विल बी u cos 53. अगर वो उतना आ रहा है 30-30 आपका सही, तीनों भी सही है और none of this. और वो आप देख क्या है? मैं नहीं बताऊं. I think A will come. A will be the incorrect.
I don't know whether it is coming. D. C and D. B and C are. हाँ आपके पास ऑप्शन दिया है ना मैंने इसका आंसर तो आपने ढूंढा है ये ठीक डिटरमाइन द इंस्टेंस एट विच प्रोजेक्टाइल इज एट द सेम हाइट ये कैसे निकालते बेटा इंस्टेंट मतलब क्या देखो इंस्टेंट अरे व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इंस्टेंट इंस्टेंट लिखो उधर इंस्टेंट का मतलब टाइम एट दिस इंस्टेंट आई एम टीचिंग यू टाइम टाइम इंस्टेंट मुझे टाइम सुनो करे हंसता कर ये ना खाने समय आप लगे दूसरे का विचार लो आप ना हंसते कर तो क्या है आप लोग ना हंसते लोग तो हमारा पना सर हंसा तो चलना मांगो कैसे क्या कैसे हमारे कैसे असल माला असल करते थे एक मिला हंसू चलो ऐसा बड़ा पर्सनली बोलो ना बट दिस इज अ रॉन्ग बिजनेस यू आर डूइंग चलो let me tell you the thing अगर ये छोड़ा तो बाकी सब के लिए एक एक टाइम आएगा जहां पे वो सेम हाइट पे है बराबर बेटा कैसे कौन सा भी पॉइंट लो यहां पे इसको बोलो एच कौन सा भी एच इसको एज एक्स एक्सिस के पैरेलल लगाओ तो यहां पे भी सेम हाइट होगा अरे सर नो यहाँ पे भी सेम हाइट होगा लेकिन इधर तक जाने के लिए ये टी वन अलग रहेगा और ये टी टू अलग रहेगा अभी इसमें से आपको ढूंढ के निकालना है जो दो पेयर दिया आपको टी वन और टी टू का उसमें कौन सा पेयर करेक्ट दिया तो क्या करो बेटा व्हाट इज द इक्वेशन वाई is equal to x tan theta minus gx square upon 2u square cos square theta. Are you sure? Okay. Now this y will be same for both. So this equation is not useful because it doesn't have time. No problem. Can I put instead of x? So originally second kind of equation you are having ut minus half ut square. In that you put that and equate अरे सॉर बट ऐसे मतलब बड़ी h पुटे आई ना h जो y आप ले h तो लिटिकली y कॉन्स्टेंट इस ना h h will be same अरे सॉर try to do that समझ लगा क्या बोलूँ नहीं समझ ये ला h मत बराबर ये ला पर h मत ये तो इक्वेशन का ना h is equal to u u की दी u sin theta into t1 बराबर माइनस half g t1 स्क्वायर इतना आप समझ लगा काय है सांगो काय थे लास्ट पे लो सेट अप नोट लो देन व्हाट इज दिस सेकंड काइनेमेटिक इक्वेशन फॉर वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल मोशन वर्टिकल मोशन करेक्ट नाउ दिस इज आल्सो सेम हाइट अरे सर दिस इज आल्सो सेम हियर आल्सो एच यू विल पुट एच बट नाउ यू साइन थीटा हियर इट विल बी डिफरेंट एंड हियर आता होगा इथे होगा इथे असा जाणार ना तो सो यू साइन थीटा विल बी अप अरे सर हियर आई टेक दिस एंड दिस टू बी थीटा गेटिंग माय पॉइंट ओके सो ट्राई टू गेट द आंसर ओके सिट डाउन त्याच्यासाठी एक इक्वेशन तुम्ही काढू शकता हे आहे की पेअर ऑफ टाइम्स फॉर विच द मॅक्झिमम हाइट विल बी सेम गेटिंग माय पॉइंट असंही करू शकतो दॅट हाइट ओके टाइम टू रीच दॅट हाइट विल बी आता म्हणजे तुम्ही म्हणाल सर एवढं सिम्पल असताना एवढं कसं झालं पण फॉर्म्युला और अरे यार t1 will be 2h upon g ना root अरे सॉर हाँ t2 तेवढा जगह ना 2h upon g but this is time to go up and t2 from there time to go down
माता मगा लीड करेगा. 1 to 2 that will be T1. 3 to 4 will be T2, and 1 to 4 will be T. So what will be T2? T2 will be T minus T1. Are yes or no? What is T? Total time of flight. Formula क्या? 2u sin theta upon g. Are yes or no? And what is T1? T1. I don't want in the form of h. In the form of u sin theta cos theta, that you find. Are understood or not? Now you can do that. Okay? So total one the minus kar. Okay? There are many ways in which it can be done. Okay. Next, chalo beta. क्या पूछा है? इक्वेशन ऑफ ट्रैजेक्टरी. अरे माय डियर फ्रेंड्स, इनिशियली दिलाय ना तुम्हाला कॉस थीटा साइन थीटा सगळं दिलाय ना मी. आता दाखवलं ते काय दाखवलं? कॉमन दाखवलं पण तुम्हाला त्याची इनिशियल वेलोसिटी माहिती आहे. करेक्ट. सो ऍट एनी स्पेसिफिक हाईट कॅल्क्युलेट दॅट टाइम गिवन अँड टीट. इनिशियल वेलोसिटी इज गिवन, अँगल थीटा इज गिवन. यू कॅन डू दॅट. ओके. अरे सर अभी चलो. नेक्स्ट इज इक्वेशन ऑफ ट्रैजेक्टरी. एक्स टैन थीटा मतलब एक्स टैन 53 ड्यू नियर थे. एक्स टैन 53 माइनस जी एक्स स्क्वायर अपॉन 2 यू कॉस 53 ब्रैकेट स्क्वायर. एक्स टैन 53 एक्स टैन 53 minus gx square upon 2 u square cos square theta upon u cos 53 bracket square. Yachi value kaadu tan 53 cos 53. Okay. I think 3 by 4 ani kiti dili. Ha 5 by 4 3 by 4 ani 3 by 5. Asa kaadri yachi combination. It is given always. See, a particle is projected from a horizontal plane. This is very logical question. Need vasa. Vasa is particle is projected from horizontal plane. Kutla plane hai? X, Z plane. Mujhe kutla plane mein project kiya hai? Suppose this is x, this is y, and this is z. But name you have project karto na? Kya kya asa? So still we don't component kele x and z na? Mujhe asa padna hai. Y dalo to asa project. Consider x z. Arey so. Ata. Ye jab dikhai chal tani. Ha, velocity at time t at any time na? A I cap plus B minus CP J cap. A J cap पढ़ लेना. नंबर एक Z plane ना. अब ठीक है. No problem. Move on. Its range on the horizontal plane is given by. Range किसका? एक काम करा Z मत लेना. इसका पूरे का संबंध है. J cap मत लेना. सो पहिला कंपोनेंट आहे त्याला म्हणा u cos थीटा. तो किती आहे? a आहे ना. हे बघ सोपं आहे. किती नंबर क्वेश्चन आहे? 47. सी वेलोसिटी एट एनी टाइम इज ऑलवेज हाउ इट इज v इज इक्वल टू कशी काढा vx into I cap plus vy into j cap. Are yes sir? Here it is given as it is a into I cap plus b minus ct into j. Yes or no? So it means that the x component of velocity is a and the y component of velocity is b minus ct. That's all. Getting point. This is vx and this is v.
वी वन एट टाइम टी करेक्ट देन व्हाट दे आर आस्किंग रेंज करेक्ट व्हाट इज द रेंज हाँ व्हाट इज रेंज आर इज इक्वल टू यू स्क्वायर साइन टू थीटा अपॉन जी अरे सॉरी ओके हाउ वी कैन कैलकुलेट थीटा एंगल ऑफ प्रोजेक्शन दिस इज वेलोसिटी एट एनी टाइम दैट यू हैव टू कीप इन माइंड मागे रुकू नका आज वाच काहीतरी समजे माझ्याकडे काही मॅजिक नाही माझ्याकडे बघितलं की तुम्हाला आठवेल असं काय प्रॉब्लेम कडे बघा कदाचित आठवेल तुम्हाला रेंज काढण्यासाठी काय करायला लागेल सांगा झाला का विचार झाला पूर्ण एव्हरीबडी कम्प्लीट नाव सी टू मी हा सी टू माय फेस नाव टेल मी माय डिअर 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 स्टुडंट्स रेंज काढण्यासाठी आपल्याला कुठला कॉम्पोनंट लागतो रे एक्स कॉम्पोनंट लागतो त्याला कशाने मल्टिप्लाय करता velocity u cos theta into t करता ना हां रेंज मध्ये काय केले u square sin 2 theta अरे सर आता मला सांग vx is a जे इनिशियल पण तो तेवढाच असणार अरे सर सो फ्रॉम इनिशियल टू फाइनल इट विल रिमेन a only सो wherever I will find u cos theta or v not cos theta what So how much it will be, u cos theta will be, vx will be a into I cap. So whatever is with I cap, that will be constant. Okay? Array sir. But the option is what you can tell me. Option ba upon c, 2ba upon c, 3ba upon c. Okay? So no problem. Q sin 2 theta, 2 sin theta, cos theta. So after that, you will split u into e. 2. sin theta cos theta are so upon g correct now out of this u cos theta will be my a okay now the remaining is 2u sin theta upon g are so What is 2u sin theta upon g? Now you are very near to the answer. Okay? Will you do? Will you do that? So try to do that. Otherwise I will give you the... Next problem. Have you understood this? What I told? This will be constant. Zavala Rathi. Yes, beta? Hello, yeah. ते शिकवलंच नाही ते सर्व काय हा होय मी करो क्लास बघायला अ बॉल इज थ्रोन फ्रॉम अ पॉइंट ऑन ग्राउंड ऍट सम अँगल ऑफ प्रोजेक्शन ऍट द सेम टाइम अ बर्ड स्टार्ट्स फ्रॉम द पॉइंट डायरेक्टली अबाउट दिस पॉइंट ओके व्हेरी इंटरेस्टिंग ऍट अ हाइट एच हॉरिझॉन्टली विथ स्पीड यू गिवन दॅट In its flight, ball just touches the bird at one point. Find the distance on the ground where the ball strikes. Okay? Shall I run this? Yes, shall I go ahead? What is the time remaining? 20 minutes? 35.
यहाँ से एट एनी एंगल ऑफ प्रोड्यूस ओके, तो बॉल कैसे जाएगा, ऐसे जाएगा, इसे नीचे बराबर, अरे सर नो बोला क्या बोला, ये कॉन्ट्रैक्ट दिले ले इतने ना बोले इस थीटा एग्जैक्टली एट सम हाइट बर्ड इज देयर बराबर, अरे बर्ड अरे बॉल कुछ भी तो है bird is moving given that in its flight ball just touches the bird at one point म्हणजे काय they will meet at maximum height अरे सर so when the ball will be at maximum height at that time bird will be going here of course bird कसं चालणार आहे straight तो कसं चालणार आहे bird will be flying straight so I know that bird is also starting at टुडे मैक्सिमम हाइट सो बर्ड की हाइट क्या एच मैक्स इतने बर्ड चल रहे बराबर स्पीड कितनी यू दैट विल बी कांस्टेंट करेक्ट हियर दे विल बी व्हाट आर आस्किंग हाँ हाँ मुझे नहीं संगीत है करेक्ट अरे सो सी टाइम टेकन बाय बॉल टू रीच आर बाय टू विल बी सेम एज टाइम टेकन बाय बॉल टू रीच आर बाय टू एंड एच बराबर correct so speed of the bird is u so time will be this is r by 2 this is r by 2 speed is equal to distance upon time distance is r by 2 upon t the r upon 2 t is equal to v u hello correct so t will be r upon 2 u करेक्ट टाइम लगा टाइम ऑफ पासिंग अरे सर नो सो व्हाट विल बी टाइम ऑफ डिसेंट काले लो पता हां एच के वेलोसिटी माइनस ऑफ पाला बट इन द फॉर्म ऑफ बर्ड वेलोसिटी बघा ना यूच्या फॉर्मेट मध्ये असेल करेक्ट ना हां सो टाइम ऑफ पासिंग मिळाला टाइम ऑफ फ्लाइट काढा सो टीएफ 2 आर अपॉन 2 यू विल इट बी आर अपॉन यू करेक्ट so what will be range ata kisi karna range you must know the relation between range and time of flight who upon range ka formula kya hai range u square sin 2 theta upon g and t ka formula kya hai 2 u hey yaar u square sin 2 theta तो अपन टीजी की चीज ना एक्सपेंस कर लीजिए बराबर आता इधर अपन एक और अपन यू स्क्वायर साइन टू तुझे सो टू बाजू अपन को साइन थीटा कॉस थीटा और यू स्क्वायर लाइक एक एक यू टाको मजे मजे हाँ यार एक बड़ा पाव यार एक बड़ा पाव का रहने अपॉन जी नाउ टू यू साइन थीटा अपॉन जी लापन क्या करूँ ई बनूँ और यू कॉस थीटा मीन्स that component so you will get the relation between range and time of flight yes or you can carry okay will you try so next one kya aaj simple aata mala da hai bagitne lakshya option bagitne aaj simple pan karte kasa कसं आहे ना हा ते ऑप्शन बघितलं मला अजून आठवत अजून पण सिंपल आहे हा हा तो काय झाला टाइम ऑफ डिसेंट बरोबर का आला
पार्टिकल ने मी इत उ
और कौन ऊंचा होगा क्या मैं मारी हाइट निगलीजिबल बराबर विराट कोहली दिख रहे वीक इसे हाथ को इतने कैच मिले तुम्हारा मम्मी मांगे है यार ये बॉल मार लिया मतलब अच्छे तरह आपने ना मांगे थे मम्मी कसा जाना रसा मांगे अरे ऐसा बोलो मैं मांगे लो सपोज दिस डिस्टेंस इज एक्स ओके बराबर नाउ In time t, I will reach this distance. Yeah. So what will be my speed? X upon t. Correct. अतः every distance x is the law of chase. अरे सर, इतिहास में तेरी कला इतनी कैसे? You positive इतनी कैसे? नोटा तो सिर ना. Okay. हाँ, तेरी क्या विचार है? Speed. Speed. So with how much speed? I must go so that I will be able to reach that threshold. So, in order to travel distance x in time t, so you have to find out in how much time it will reach this distance x. Find that. Simple. थोड़ा सा जोर लाओ ये बात देखो ऐसे है कमाल की बात दिख रहा है ना दिख रहा है ना काय काय से भी समझा टाइम टेकन बाय द बॉल टू रीच दिस डिस्टेंस एक्स एंड टाइम टेकन बाय मी टू रीच दिस डिस्टेंस एक्स सो आपसे काय से मन असर भेजे रे कंपलसरी काय से भेजे आपसे टाइम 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 है वो स्पीड स्पीड ना और इस बॉल से स्पीड हमारा माइटी है कितनी है है ना कितनी है 15 है हाँ अगर 15 है ना अच्छा लगा तेरी क्या विचार है मिनिमम वेलोसिटी क्या कर रही Minimum velocity will be same or same as that of the bike. बगा 9 मीटर दिए ना अरे रेंज करूंगा बराबर एक काम कर रेंज करूंगा रेंज मध्ये तुम्हारा टोटल मिळेल आणि याला किती मीटर डिस्टेंस ट्रॅव्हल करायचे 9 ओके यू विल गेट दैट नो प्रॉब्लम Next. आता है बघा क्वेश्चन 53 टू 54 ला जो दिलाय ना बघा तो सेम आहे मगर 51 टू 2 सांगितलं ना सेम लाइक दैट आणि 50 बघा तो 50 प्रोजेक्टाइल इज फायर विथ अ स्पीड ऑफ u एट एन एंगल थीटा विथ द हॉरिजॉन्टल इट्स स्पीड When its direction of motion makes angle alpha with the horizontal. Hey, baga. Initial what is the angle of initial? Theta, na? Okay. Suppose it has made angle alpha with the horizon. Brother, it is theta u cos theta theta u sin. Brother, it is theta u cos alpha and u sin. Brother. नाम इन्दी फॉर्म ऑफ दिस थीटा बराबर सेक एंड मीटर बोल रहे थे सेक थीटा एंड कॉस अल्फा बराबर सो कॉस अल्फा प्ले ना यार मेरे पास साइन ना तुम्ही कन्वर्ट करा साइन अल्फा तुम्ही या थीटा मध्ये कन्वर्ट कर बघा ना
बनता है हाँ u cos alpha will be same as u cos theta अरे ऐसा हो why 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 because horizontal velocity is not changing मैं ऐसा तो बोला the angle for which cos alpha and cos theta same तो चलो तो निकाल दूँगा क्या लगा formulation है अरे understood or not understood try it आज मी तुम्हाला कायनेमॅटिक्सची शीट पण पाठवतो शीट म्हणजे मी आणले ना ती आहे हे सगळं आहे ना हे सगळं असते मी तुम्हाला पाठवतो जास्ती नाही 30-40 पेजेस आहे तुम्हाला त्याचं काय लागलं एक टेलिफोन ओके ठीक 51 आणि याचं सोल्युशन पण टाकते हा सोल्युशन ऑफ कायनेमॅटिक्स हा म्हणजे शांतपणे वेरी गुड चलो 51 आहे तुम्ही यायलाच पाहिजे टू प्रोजेक्टाइल्स ए एंड बी आर थ्रोन विथ द सेम स्पीड सच दॅट ए मेक्स अँगल थीटा विथ द हॉरिझॉन्टल अँड बी मेक्स अँगल थीटा विथ द व्हर्टिकल बरोबर म्हणजे बी चा अँगल ऑफ प्रोजेक्शन किती घ्यायचा या न्यूटन हा ए ला थीटा घ्यायचा फॉर ए थीटा आणि बी लगायचा 90 मायनस थीटा ओके आणि काय काय विचारलंय व्हॉट आय टोल्ड बेटा आता बघा ए ला थीटा घ्यायचा आहे आणि बी ला अँगल ऑफ पोझिशन किती घ्यायचा 5/2 90 मायनस थीटा ओके आता यू आर हॅव्हिंग टू अँगल्स नाव यू कॅन कॅल्क्युलेट मॅक्सिमम हाईट अँड टाइम ऑफ फ्लाइट बिकॉज दे आर आस्किंग फॉर both must have same time of flight so you have to check what will happen okay so option check kara and whichever is correct option correct is kada hai na that you have to opt samajh will you do that abhi what I told stand up what will be the angle of projection for a and for b correct will you be able to find out the time of flight maximum height okay good fine suppose a player 52 suppose a player hits several baseballs which baseball will be in the air for the longest time longest time guy physics mein hai asa na physics mein tumhala math wapra lagta लॉन्गेस्ट टाइम म्हणजे काय अरे लॉन्गेस्ट टाइम म्हणजे काय ठीक आहे ना सिंगल सेकंड बस हा टाइम ऑफ फ्लाइट परफेक्ट परफेक्ट कोण बोलतो हा टाइम ऑफ फ्लाइट जास्त म्हणजे मॅक्सिमम पाहिजे ओके सो माय कंडिशन इज टीएफ मस्ट बी मॅक्सिमम चला टीएफ टीएफ चा फॉर्म्युला सांगा 2u sin थीटा / g मस्ट बी मॅक्सिमम ऑप्शन कुठले the one with the farthest range the one which reaches maximum height the one with the greatest initial velocity and the one leaving the back with 45 respect to the ground ha asa din comparison din then find out b hai na na d hai डी ला डी म्हणजे कसं असतं म्हणजे 45 ला काय असतं मॅक्सिमम रेंज आणि मॅक्सिमम हाईट दोन्ही असतं सेम दे आर इक्वल सो आय थिंक डी विल कम मोस्ट मी डी देतो मला यू हॅव टू टेल ओके ठीक आहे 3 मिनिट्स आर रिमेनिंग
53-54 करा लो तुम्हें। हाँ 53 बगा 53 हाँ बेटा 53 what can we do? Horizontal separation between the points A and B कैसे करना? A दिला है 75 मीटर ला, B पण दिला है 75 जना, बरोबर, so they are at same height, so मगाशी तुम्ही T1 T2 कैलक्युलेट केला, अरे सर नो, so जर तुम्ही T1 T2 कैलक्युलेट केला, most of the work will be done, 2H upon G, तो B साठी बट तो फ्री फॉल नसेल ना ती पण वेलोसिटी आहे बघा बघा Thank you.